ये नाई बाल काटते वक्त गलती से लड़की की चोटी काट देता है, पर लड़की ने ध्यान नहीं दिया था, इसलिए वो चुपचाप से चोटी वापस लगा देता है, पर वो तुरंत गिर जाती है। इसीलिए फिर वो एक ग्लू का इस्तेमाल करके चोटी को चिपका देता है, लेकिन इससे भी काम नहीं बनता। इसलिए इस बार वो हेयर क्लिप से चोटी को फंसा देता है, लेकिन वो ढीली होकर निकल जाती है। इसलिए नाई गर्मी के इस्तेमाल से बाल चिपकाने की कोशिश करता है, पर छोटी से धुआं निकलने लगता है। नाई ये देखकर डर जाता है और हेयर ड्रायर से धुआं हटाता है, लेकिन उससे धुआं और ज्यादा बढ़ जाता है। नाई को समझ नहीं आता वो क्या करे, इसीलिए वो छोटी में स्प्रे डाल देता है, पर पूरी छोटी ही जल जाती है और राख बन जाती है। नाई को समझ नहीं आता कि लड़की को क्या जवाब देगा। तभी वो देखता है लड़की के पास एक छोटी बची है और वो चुपचाप से उस छोटी को खिसकाकर बीच में कर देता है। पर जब वो लड़की को हिम्मत करके उसके बाल दिखाता है तो उसे